हेलो एवरीवन, आप सबको स्वागत है फिर से मेरे चैनल में। काफ़ी दिन के बाद मैं आप लोगों के साथ बात कर रही हूँ और ये मैं चिकन का अचार बना रही हूँ। और मैं रेसिपी शेयर नहीं करूँगी आज, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने शेयर किया था पिछली वीडियो में। मैं आज स्पेशली थैंक यू कहना चाहती हूँ। मैंने आधे किलो से स्टार्ट किया था तो अभी 5 किलो तक मैं पहुँच गई हूँ और बहुत सारा अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है। बहुत सारे अच्छी कमेंट और तारीफ़ कर रहे हैं। थैंक यू सो मच। जो भी मेरे यहाँ से अचार लेके जाते हैं वो हमेशा रिपीट आते हैं ऑर्डर देने के लिए। आप लोगों को बहुत बहुत थैंक यू कहना चाहती हूँ। इसी तरीके से मेरे को साथ दीजिए, सपोर्ट कीजिए और मेरे काम को आप लोग बहुत रिस्पेक्ट करते हो, इसके लिए भी मैं थैंक यू कहना चाहती हूँ। क्योंकि मैं बहुत मेहनत करती हूँ और मेहनत करने के बाद ही ये सब तारीफ़ मिलता है तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। थैंक यू सो मच। बाय बाय।